हेलो एवरीवन। इस क्लास के अंदर हम एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, लेकिन जो सीवीएस की फिजियोलॉजी का सबसे मुश्किल टॉपिक समझा जाता है, जिसको हम कार्डिक मर्मर्स कहते हैं, वो स्टार्ट करेंगे। ठीक है। तो जो कार्डिक मर्मर्स है, अगर आप ये क्लास अच्छे तरीके से समझ के लेते हैं तो इसमें आपको इसके बाद क्लास के बाद आपको मर्मर्स में कभी कोई मसला नजर नहीं आएगा। ठीक है। तो चलें जी, स्टार्ट करते हैं। व्हाट इज मर्मर? ठीक है। सबसे पहले तो आपको ये सवाल इस सवाल का पता होना चाहिए कि व्हाट इज मर्मर, मर्मर होता क्या है। ठीक है। तो हम बिल्कुल एबीसी से स्टार्ट करेंगे। अगर आपको पहले से कुछ भी नहीं आता तो फिर भी आपको मर्मर्स की समझ आ जाएगी। ठीक है। तो आपने याद रखना है कि जो मर्मर्स होता है ना, इसको अगर हम उर्दू जुबान में देखें तो इसका मतलब होता है सरगोशी करना, मतलब कि विस्परिंग। ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? विस्परिंग। तो जो मर्मर्स होता है, इसका मेन मकसद क्या होता है? कि इसमें हल्की सी साउंड पैदा होती है, जिसको हम सुनते हैं बाय द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप। ठीक है, बाय द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप। और हम पैथोलॉजीज का पता लगवाते हैं, इसको मर्मर्स कहते हैं। अब जो मर्मर्स है, इसको आप स्टेथोस्कोप से सुनते हैं, और ये बनती कब है? देखें, मैं आपको समझाता हूँ। देखें, फर्ज करें कि आपकी ये एक ब्लड वेसल है ना। ठीक है, ये क्या है? एक ब्लड वेसल है, और इस ब्लड वेसल के एंड पे हमने एक वेल्व लगाया हुआ है। ये रेड कलर का क्या है? एक वेल्व है। तो अगर इस ब्लड वेसल से जो मेरा फ्लो है, अगर वो बिल्कुल नॉर्मल होगा, बिल्कुल वो स्ट्रेट लाइंस के अंदर होगा, जिसको हम कहते हैं लेमिनार फ्लो, तो कोई भी साउंड पैदा नहीं होगा। बट हाँ, अगर ये जो वेल्व है, ठीक है, फर्ज करें ये वेल्व क्या हो जाता है? स्टीनोज्ड हो जाता है, या इस वेल्व के अंदर कोई ना कोई पैथोलॉजी आ जाती है, तो जब भी इस वेल्व से जो आपका ब्लड होगा वो पास करेगा, तो वो एक हल्की सी साउंड पैदा करेगा, उसको मरमर्स कहते हैं। ठीक है। तो मरमर्स की हम डिफरेंट तरह से इसको डिफाइन कर सकते हैं, बट इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो यही है कि इसमें हल्की सी साउंड पैदा होती है ड्यू टू पैथोलॉजी इन द वेल्व, दैट इज कॉल्ड मरमर। ठीक है। जो मरमर होता है, आप इसको स्टेथोस्कोप की मदद से क्या करते हैं? सुनते हैं। अब इसमें एक पॉइंट आप लिखिए अपनी बुक पे, या आपकी बुक पे कुछ भी नहीं लिखा हुआ तो इसलिए आप इसको लिख ले कि जो आपका मरमर होता है, इट इज साउंड, ये ऐसा साउंड है प्रोड्यूस्ड, ठीक है, दैट साउंड प्रोड्यूस्ड ड्यू टू टर्बुलेंट फ्लो। ठीक है, ये ऐसा साउंड है जो प्रोड्यूस होता है ड्यू टू टर्बुलेंट, ठीक है, ड्यू टू टर्बुलेंट फ्लो थ्रू थ्रू एनी वेल्व। ठीक है, थ्रू एनी पैथोलॉजिकल वेल्व, मतलब कि ऐसा कोई वेल्व जिसके अंदर कोई पैथोलॉजी है, तो उसके उस वेल्व के थ्रू जब भी आपका ये साउंड जब भी आपका ब्लड पास करेगा, तो इट विल प्रोड्यूस अ साउंड दैट इज कॉल्ड मरमर। इसको हम क्या कहते हैं? मरमर कहते हैं। ठीक है। अच्छा, अब आप कहते हैं कि अच्छा, ये जो मरमर है इसकी कौन कौन सी टाइप्स होती हैं, लेकिन इस मरमर की टाइप्स को समझने से पहले मैं आपकी थोड़ी सी बेस बनाना चाहता हूँ। हमने इससे पिछली क्लास में बात की थी कि जो S1 और S2 साउंड होती है वो क्या होती है। ठीक है। तो अब मैं दोबारा तो नहीं बताऊंगा, बट हम इसमें थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। देखिए, आपको पता है कि जब हमारे हार्ट की साउंड्स पैदा होती हैं, तो इसमें क्या होता है? इसके अंदर ना पहले S1 साउंड बनती है, फिर S2 साउंड होती है। तो आपकी जो पहली बार बनेगी वो क्या होगी? दैट इज योर S1 साउंड। वो क्या है? S1 साउंड। और जो S1 साउंड है, इसकी कुछ देर के बाद आपकी सेकंड साउंड बनती है, जिसको डब साउंड कहते हैं, एंड दैट इज योर S2 साउंड। वो क्या होता है? वो आपका S2 साउंड होता है। तो ये आपकी एक हार्ट की मतलब साउंड है कि पहले हमेशा S2 साउंड बनेगी, उसके बाद क्या होगा? S1 साउंड होगी। फिर आपने याद रखना है कि जो आपकी S1 और S2, मतलब एक दफा जो आपका हार्ट है जब वो पंप कर लेता है, तो इससे जो अगली साइकिल होती है उसमें कुछ डिले आता है। ठीक है, उसमें थोड़ा सा गैप होगा, और थोड़ी दूर जाके मैं दोबारा से क्या बनाऊंगा? S1 साउंड बनाऊंगा। ठीक है, इसमें क्या होगा? आपका S1 साउंड होगा, और फिर S1 के बाद फौरी बाद आपका क्या बनेगा? S2 बनेगा। तो ये आपकी एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है जो आपको समझाना चाहते हो, कि इससे अगली क्लास के अंदर हम मरमर्स को प्रॉपर तरीके से डिस्कस करेंगे। बट इसमें आपने याद रखना है, पहले आपका S1 साउंड होगा, फिर S2 होगा, फिर S1 होगा, फिर S2 होगा, और जो दो हार्ट साउंड्स होती हैं इनके दरमियान जो गैप होता है वो ज्यादा होता है। ठीक है, जो गैप होता है वो क्या होता है? ज्यादा होता है। अच्छा, अब आप कहते हैं कि इन गैप का क्या मकसद है, मैंने इस पे इतना फोकस क्यों किया? देखें, आपने याद रखना है, जो S1 और S2 साउंड होती है ना, जो S1 और S2 साउंड होती है, इनके दरमियान हमेशा हमेशा हमारे हार्ट का सिस्टोल फेज होता है। इनके दरमियान क्या होता है? हमेशा हमेशा हमारे हार्ट का सिस्टोलिक फेज होता है। और अगर हम बात करें S2 और S1, तो इनके दरमियान हमारा कौन सा फेज होता है? डायस्टोल वाला फेज। फिर हम बात करते हैं S1 और S2 की, तो इसके दरमियान भी क्या होगा? हमारा सिस्टोलिक फेज होगा। इनके दरमियान भी क्या होगा? सिस्टोलिक फेज होगा। तो मैंने आपको इतनी बात बताई है। देखें, जो S1 और S2 साउंड है, इनके दरमियान गैप कम होता है। पहले नंबर पे क्या है? इनके दरमियान गैप कम होता है, और इनके दरमियान जो भी टाइम पीरियड होता है, जो गैप होता है, उसको हम क्या कहते हैं? दैट इज योर सिस्टोलिक फेज। इसमें आपका हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है,
उसके बाद जो आपका S2 साउंड होगा और S1 साउंड होगा, ये आपका डायस्टोलिक फेज होता है और इसमें गैप ज्यादा होता है, तो डायस्टोलिक फेज थोड़ा सा ज्यादा होता है एज कम्पेयर टू सिस्टोलिक फेज। उसके बाद फिर आपका सिस्टोलिक फेज होता है, तो इस तरह आपका जो हार्ट होता है वो क्या करता है, वो पंप करता रहता है। अब आप कहते हैं कि यार मैंने इतना ये इसमें हम इस फोकस क्यों किया है कि आपका जो गैप है ये क्यों ज्यादा होता है। ठीक है, हम इसको ना मिसाल देते, देखें फर्ज करें हम अभी बात करेंगे कि हमारे जो मरमर्स होते हैं ना, देखें हमारे जो मरमर्स होते हैं वो भी दो तरह के होते हैं। कौन कौन से? कुछ ऐसे मरमर्स होते हैं जो क्या होते हैं, जो सिस्टोलिक होते हैं, और कुछ ऐसे मरमर्स होते हैं जो क्या होते हैं, डेट आर डायस्टोलिक मरमर। मतलब कि ऐसे मरमर जो हमें सिस्टोल के दौरान सुनाई देते हैं, दीज आर कॉल्ड सिस्टोलिक मरमर्स, और ये S1 और S2 साउंड के दरमियान सुनाई देंगे। जो आपके डायस्टोलिक मरमर्स होते हैं, जो अभी पढ़ेंगे भी हम, तो डायस्टोलिक मरमर्स ऐसे मरमर्स होते हैं जो आपको S2 और S1 के दरमियान सुनाई देते हैं। जो कहाँ पे? S1 और S2 और S1 के दरमियान सुनाई देते हैं। ठीक है, तो ये आपने इसके अंदर पॉइंट देखना है। उसके बाद अगर हम बात करें कि अच्छा ये तो हमें समझ आ गया है कि आपके जो डायस्टोलिक और सिस्टोलिक मरमर कहाँ कहाँ पे सुनाई देंगे। ठीक है, उसके बाद ना हम बात करते हैं, ये आपकी बेस है, क्योंकि अगर आप ये नहीं समझेंगे तो आपको मरमर्स की समझ नहीं आएगी। देखिए आपने याद रखना है, व्हाट आर द टाइप्स ऑफ मरमर, कि हमारी जो हार्ट होता है इसके अंदर कौन कौन से मरमर्स होते हैं। तो व्हाट आर द टाइप्स ऑफ मरमर, इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं कि व्हाट आर द टाइप्स ऑफ मरमर। इसमें जो नंबर वन मरमर होगा, दैट इज योर, इसको हम कहते हैं होलो सिस्टोलिक मरमर। ठीक है, तो आप सबको सबसे पहले पता होना चाहिए कि व्हाट आर होलो सिस्टोलिक मरमर्स। जो आपके होलो सिस्टोलिक मरमर्स हैं ये क्या होते हैं? देखिए जो होलो सिस्टोलिक मरमर है, इसमें आपने याद रखना है कि अगर ऐसा मरमर जिसकी साउंड इंटेंसिटी सेम रहे, जिसकी साउंड इंटेंसिटी क्या रहे, सेम रहे, उसको हम होलो सिस्टोलिक मरमर कहते हैं। मैं आपको मिसाल देता हूँ। देखिए फर्ज करें एक ऐसा मरमर है जिसकी साउंड का बार हमें इस तरह मिलता है, और अगर उसकी थ्रू आउट द जो इंटेंसिटी है वो सेम रहती है, वो एक ही शिद्दत में चलता है, तो दिस मरमर इज कॉल्ड होलो सिस्टोलिक मरमर। इसको हम क्या कहते हैं? इट इज कॉल्ड होलो सिस्टोलिक मरमर। और हम आगे जाके पढ़ेंगे भी कि जो होलो सिस्टोलिक मरमर है कि हमें किस किस कंडीशन के अंदर मिलता है। ठीक है, तो होलो सिस्टोलिक मरमर आपको दो कंडीशन के अंदर देखने को मिलता है, एक होती है मिट्रल रिगर्जिटेशन और एक होता है ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। ये हम आगे जाके पढ़ेंगे। फिलहाल आपने कॉन्सेप्ट सीखना है कि होलो सिस्टोलिक मरमर ऐसे मरमर होते हैं जिनकी साउंड इंटेंसिटी क्या रहती है, सेम रहती है। उसके बाद हम आगे चलते हैं और हमारा जो अगला कॉन्सेप्ट है दैट इज योर, सबसे पहले होगा होलोसिस्टोलिक मरमर। उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं क्रिशेंडो मरमर्स। ठीक है, कुछ ऐसे मरमर्स होते हैं जो क्या होते हैं, जिनको हम क्रिशेंडो मरमर्स कहते हैं। क्रिशेंडो मरमर्स ऐसे मरमर्स होते हैं जिनकी इंटेंसिटी शुरू में तो बहुत कम होती है, लेकिन आहिस्ता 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 इनकी इंटेंसिटी क्या होती रहती है, बढ़ती रहती है। तो ऐसा मरमर जिसकी इंटेंसिटी वक्त के साथ साथ बढ़ती रहेगी, दैट इज कॉल्ड क्रिशेंडो मरमर। उसको हम क्या कहते हैं? दैट इज कॉल्ड क्रिशेंडो मरमर। तो क्रिशेंडो मरमर्स क्या होते हैं? द इंटेंसिटी चेंजेस और इंक्रीज विद टाइम। ऐसा मरमर जिसकी इंटेंसिटी क्या होगी, इंक्रीज होगी या चेंज होगी विद टाइम, दैट इज कॉल्ड क्रिशेंडो मरमर। लेकिन इसका एक छोटा भाई है जिसका नाम है डी क्रिशेंडो मरमर। ठीक है, इसका नाम क्या है? डी क्रिशेंडो मरमर। तो आपको इसके नाम से आइडिया तो हो गया होगा कि जो आपका डी क्रिशेंडो मरमर होता है ये क्या होता है। देखिए जो डी क्रिशेंडो मरमर है, इसकी इंटेंसिटी पहले क्या होगी, बहुत ज्यादा होगी, फिर आपकी क्या होगी, आहिस्ता आहिस्ता कम होती जाएगी। तो ऐसा मरमर जिसकी इंटेंसिटी पहले ज्यादा हो लेकिन बाद में इंटेंसिटी क्या होती जाए, कम होती जाए, उसको हम कहते हैं डी क्रिशेंडो मरमर। दैट इज कॉल्ड डी क्रिशेंडो मरमर। फिर आप कहते हैं कि यार ये जो डी क्रिशेंडो मरमर है ये हमें किस कंडीशन में मिलता है, तो ये हम आगे जाके पढ़ेंगे। फिलहाल हम इसकी एग्जांपल की बात नहीं करते क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो क्रिशेंडो डी क्रिशेंडो। उसके बाद हमारे पास ना एक चौथी किस्म का भी मरमर होता है जिसको हम कहते हैं क्रीशेंडो। ठीक है, दैट इज कॉल्ड क्रीशेंडो डी क्रिशेंडो मरमर। दैट इज कॉल्ड क्रीशेंडो डी क्रिशेंडो मरमर। तो क्रिशेंडो डी क्रिशेंडो मरमर ऐसा मरमर होता है, देखिए इसके नाम से हमें पता चल रहा है कि अगर कोई मरमर है उसकी इंटेंसिटी पहले कम है, फिर और ज्यादा, फिर और ज्यादा, फिर और ज्यादा, और फिर बहुत ही ज्यादा हो जाती है, तो इट इज क्रीशेंडो। उसके बाद इसकी जो इंटेंसिटी है वो कम होना शुरू हो जाती है। तो अगर किसी इंटेंसिटी कम होना शुरू हो जाए तो दैट इज कॉल्ड डी क्रिशेंडो। तो ऐसा मरमर जिसकी इंटेंसिटी पहले इंक्रीज हो बाद में डिक्रीज हो, उसको हम क्या कहेंगे, क्रीशेंडो डी क्रिशेंडो मरमर। दैट इज कॉल्ड क्रीशेंडो डी क्रिशेंडो मरमर। ठीक है, तो ये आपने इसके अंदर याद रखना है। बहुत आसान है, कोई इसमें मसले वाली बात नहीं। देखिए जस्ट मैंने आपको डायग्राम समझा के दिखा के बताया है कि आपका जो होलोसिस्टोलिक मरमर होता है उसकी इंटेंसिटी सेम रहती है, क्रिशेंडो की इंक्रीज होती है, डी क्रिशेंडो की डिक्रीज होती है। क्रिशेंडो और डी क्रिशेंडो की पहले इंक्रीज होगी बाद में डिक्रीज हो जाएगी। ठीक हो गया। उसके बाद जो आखिरी बात आपको लाजमी पता होनी चाहिए वो है आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। किसका डिफरेंस पता होना चाहिए? डिफरेंस बिटवीन सिस्टोलिक, ठीक है, डिफरेंस बिटवीन सिस्टोलिक एंड डायास्टोलिक मरमर। जो आपके सिस्टोलिक और डायासिस्टोलिक मरमर्स होते हैं
इनका आपको लाजमी तौर पे डिफरेंस आना चाहिए। कैसे आना चाहिए हम इसको समझते देखें। सबसे पहले तो आप मुझे ये बताएं कि जो आपका सिस्टोल होता है ये आपके हार्ट का कॉन्ट्रैक्शन फेज होता है या रिलैक्सेशन फेज होता है। तो ये तो बच्चे बच्चे को पता है कि जो सिस्टोल होता है इट इज द इट इज द कॉन्ट्रैक्शन फेज। ये क्या होता है, ये आपका कॉन्ट्रैक्शन फेज है, ठीक है। तो इट इज योर कॉन्ट्रैक्शन फेज। उसके बाद हम बात करते हैं कि चूंकि ये कॉन्ट्रैक्शन फेज है तो इसमें इसके अंदर आपका S1 और S2 के दरमियान होगा या S2 और S1 के दरमियान होगा। तो मैंने आपको पहले ही समझाया है कि आपका जो S1 और S2 होती है ना, तो S1 और S2 के दरमियान जो फेज होता है इसका नाम क्या है, इसका नाम है सिस्टोल। तो अगर हम बात करें कि जो आपके सिस्टोलिक मर्मर्स होते हैं ये आपको कब सुनाई देते हैं, तो यहाँ पे आप लिखें कि दीज मर्मर आर हर्ड बेस्ट बिट इन बिटवीन। ये कब सुनाई देंगे, इन बिटवीन S1 एंड S2, ठीक है। ये आपको कब सुनाई देंगे, S1 और S2 के दरमियान, ठीक हो गया। उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि यार जो हमारे सिस्टोलिक मर्मर्स हैं S1 और S2 के दरमियान सुनाई देंगे। तो इसमें हमने मतलब इसमें कौन कौन सी एग्जांपल्स आती हैं। तो इसमें हमारे पास जो एग्जांपल आती है वो बड़ी ही मतलब आसान है। एक आपने याद रखना है, दैट इज योर एओर्टिक स्टिनोसिस। जो एओर्टिक स्टिनोसिस का मर्मर होगा वो आपको सिस्टोलिक मर्मर है और ये आपको S1 और S2 के दरमियान सुनाई देता है। उसके बाद जो आपका मिट्रल रीगर्जिटेशन का जो मर्मर है वो भी सिस्टोलिक मर्मर है, वो भी आपको S1 और S2 के दरमियान सुनाई देता है। उसके अलावा आपकी जो पल्मनरी स्टिनोसिस है, ठीक है, तो पल्मनरी स्टिनोसिस का जो मर्मर है वो भी आपको S1 S2 के दरमियान, और आपका जो ट्राइकस्पिड रीगर्जिटेशन है वो भी आपको सिस्टोलिक मर्मर है और वो S1 और S2 के दरमियान क्या होता है, आपको सुनाई देता है। उसके अलावा आपने याद रखना है जो VST होती है, VST और हाइपरट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी, इन दोनों का जो मर्मर होता है वो भी आपको सिस्टोलिक मर्मर है और वो भी आपको S1 और S2 के दरमियान ही सुनाई देता है। उसके बाद हम बात करते हैं जो आपका डायस्टोलिक मर्मर है। ये को देखें, डायस्टोल क्या होता है, डायस्टोल इज द रिलैक्सिंग फेज ऑफ आवर हार्ट, ठीक है। ये क्या होता है, ये आपका रिलैक्सेशन फेज है, ठीक है। जब हमारा हार्ट क्या करता है, रिलैक्स करता है। लेकिन हमने ऊपर डायग्राम में पढ़ा है कि आपका जो डायस्टोल होता है ये किस किस साउंड के दरमियान बनता है। तो डायस्टोल इज इन बिटवीन, ये किसके दरमियान होता है, इट इज इन बिटवीन S2 एंड S1। S2 और S1 के दरमियान जो फेज होता है उसको हम डायस्टोलिक फेज कहते हैं। और इसमें होगा क्या, इसमें आपके जो निमोनिक्स आते, इसके अंदर जो आपके आते हैं ना, अल्लाह भला करे, जो आपके मरमर्स आते हैं उसको याद रखने का बहुत आसान तरीका है। आपका एक इंडिया का प्लेयर है उसका नाम है महेंद्र सिंह धोनी। तो जो महेंद्र सिंह धोनी है उसको क्या हो गया, ARDS हो गया, उसको क्या हो गया, ARDS। मैं आपको मिसाल देता हूँ कैसे, देखें। इसमें सबसे पहला वर्ड क्या है, MS है। तो MS से आपने याद रखना है मिट्रल स्टिनोसिस। तो जो मिट्रल स्टिनोसिस का पेशेंट होगा उसमें हमें कौन सा मर्मर सुनाई देता है, दैट इज डायस्टोलिक मर्मर, दैट इज डायस्टोलिक मर्मर। उसके अलावा AR का मतलब क्या होगा, AR का मतलब है एओर्टिक रीगर्जिटेशन। तो एओर्टिक रीगर्जिटेशन, जो आपका एओर्टिक रीगर्जिटेशन है इसके अंदर आपको कौन सा मर्मर सुनाई देता है, दैट इज आल्सो डायस्टोलिक मर्मर, दैट इज आल्सो डायस्टोलिक मर्मर। उसके बाद हम बात करते हैं पल्मनरी रीगर्जिटेशन। तो जो पल्मनरी रीगर्जिटेशन है उसके अंदर भी डायस्टोलिक मर्मर। और आपका जो ट्राई ट्राई कस्पिड, ठीक है, ट्राई कस्पिड स्टिनोसिस है। तो ट्राई कस्पिड स्टिनोसिस के अंदर भी हमें कौन सा मर्मर सुनाई देता है, दैट इज आल्सो डायस्टोलिक मर्मर, ठीक है। तो इसमें मैंने आपको कुछ फर्क बताया है कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक मर्मर। जो सिस्टोलिक मर्मर होंगे वो हमें S1 और S2 के दरमियान मिलेंगे। इसकी एग्जांपल्स दो हैं, एओर्टिक स्टिनोसिस और मिट्रल रिगर्जिटेशन, ये दोनों मेन है। देखिए जो ऊपर वाली दो है ना ये आपने लाजमी रखनी है, ज्यादातर यही पूछी जाती है, ठीक है। जो ऊपर वाली दो हैं ये ज्यादा इंपॉर्टेंट, जो मैंने हाईलाइट भी की है ये आपने लाजमी करनी है, ठीक है। और जो आपका डायस्टोलिक मर्मर है इसको आपने याद रखना है, महेंद्र सिंह धोनी को क्या हो गया है, ARDS हो गया है। तो MS से क्या होगा, मिट्रल स्टिनोसिस, D से क्या होगा आपके पास, डायस्टोलिक। तो डायस्टोलिक मर्मर आपको मिलता है मिट्रल स्टिनोसिस के अंदर। जो आपका एओर्टिक रीगर्जिटेशन है ये आपको मिलता है किसके अंदर, ये भी डायस्टोलिक मर्मर है और इट आल्सो अकर बिटवीन S2 एंड S1। ये आपको S2 और S1 के दरमियान देखने को मिलता है, ठीक है। ये आपके कुछ मर्मर्स हैं। उसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट बात जो आपको लाजमी यहाँ पे पता होनी चाहिए वो ये है, देखिए हमारे पास जो मरमर्स होते हैं ना, कुछ ऐसे मरमर्स होते हैं जो हमें इंस्पायरेशन पे ज्यादा अच्छे तरीके से सुनाई देते हैं, कुछ ऐसे मरमर्स होते हैं जो हमें एक्सपायरेशन पे ज्यादा अच्छे तरीके से सुनाई देते हैं। तो इनको आपने याद रखने का एक निमोनिक याद रखना है, दैट इज योर राइल। उसको हम क्या कहते हैं, राइल कहते हैं, ठीक है। ये अभी मैं आपकी बेस बना रहा हूँ, अभी हमने बुक वाला कुछ भी नहीं पढ़ा, बुक वाला हम इससे अगली क्लास के अंदर पढ़ेंगे। जस्ट मैं आपकी बेस बनाने की कोशिश कर रहा हूँ कि मरमर्स का आपको पता हो कि मरमर्स क्या होते हैं, इसमें क्या क्या चीजें होती हैं, ठीक है, ताकि हम इसको अच्छे तरीके से डिस्कस कर सकें, ठीक है। उसके बाद जो राइल है इसमें आपने क्या चीज याद रखनी, देखें राइल में आपने सबसे पहला पॉइंट ये याद रखना है कि आर से क्या होगा, आर से होगा
राइट साइड, ठीक है। तो आपके जो राइट साइड के मर्मर्स हैं, जो आपके राइट साइड के वैल्व हैं, वो आपको सबसे अच्छे कब सुनाई देते हैं, जब आप क्या करते हैं, इंस्पायर करते हैं। तो ऑन इंस्पायरेशन जो आपके राइट साइड के मर्मर्स हैं वो आपको ज्यादा अच्छे तरीके से सुनाई देते हैं, ठीक है। ऑन इंस्पायरेशन जो आपके राइट साइड के होते हैं वो आपको ज्यादा अच्छे तरीके से सुनाई देते हैं मर्मर्स। और अगर हम बात करें एल ई की, तो एल से क्या होगा, लेफ्ट साइड। तो आपके जो लेफ्ट साइड के मर्मर्स हैं वो आपको एक्सपायरेशन पे सुनाई देते हैं, ठीक है। तो आपने ये निमोनिक लाजमी याद रखना है, दैट इज राइल। इसमें क्या होगा, जो राइट साइड के मर्मर्स हैं वो हमें इंस्पायरेशन पे ज्यादा अच्छे तरीके से सुनाई देते हैं, और जो लेफ्ट साइड के मर्मर्स होते हैं वो हमें एक्सपायरेशन पे ज्यादा अच्छे तरीके से सुनाई देते हैं, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी, ये आपकी बुक पे बिल्कुल नहीं लिखी हुई, इसलिए आप इसको लिखेंगे और इसको अच्छे तरीके से याद करेंगे। अब हम ना आपकी बुक पे चलते हैं, ठीक है। और हम आपकी बुक पे चलते हैं, और आपका जो पेज नंबर मेरे पास है ना, दैट इज पेज नंबर 292 है, ठीक है। पेज नंबर 292 है, शायद आपके एडिशन पे ये पेज आगे पीछे होगा। बट इस टॉपिक का नाम क्या है कि हमारे पास ना कुछ मेनूवर्स होते हैं। अगर हम वो मेनूवर्स करेंगे तो आपका जो मरमर होता है ना, उसकी इंटेंसिटी इंक्रीज और डिक्रीज होती है। तो ये आप मेनूवर्स आपको लाजमी आने चाहिए फॉर यूएसएमएलई, ठीक है। इसमें सबसे पहले हमारे पास जो सबसे पहला मनूवर दिया हुआ ना, दैट इज योर स्टैंडिंग वलसलवा, ठीक है, दैट इज स्टैंडिंग वलसलवा। अब आपकी बुक ने ना इसको टेबल की फॉर्म में दिया है, तो अगर आप इसको लगे रहेंगे ना आपको कभी समझ नहीं आएगी इस टेबल की। लेकिन अगर आप इसको इस तरीके से समझेंगे जो मैं आपको बताऊंगा, तो आपको ये टेबल बहुत जल्दी याद भी हो जाएगा और समझ भी आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, जो आपका स्टैंडिंग वलसलवा है ना, इसमें क्या होता है, देखिए स्टैंडिंग वलसलवा ये होता है कि आपका जो पेशेंट है, मतलब अगर वो स्टैंडिंग वलसलवा, आप इसकी ना गूगल पे पिक्चर देख सकते हैं कि स्टैंडिंग वलसलवा क्या होता है। स्टैंडिंग वलसलवा में क्या होता है कि हमारे पास होता ये है कि हमारा प्रीलोड काम हो जाता है। हमारे पास क्या होता है, हमारा जो वीनस रिटर्न है वो काम हो जाता है जब भी आप स्टैंडिंग वलसलवा करते हैं। मैं आपको मिसाल देता हूँ, देखिए आप अपना नाक बंद करें, और नाक बंद करके सॉरी आप क्या करें, नाक बंद करें और अपनी एयर को बाहर निकालने की कोशिश करें। जब आप अपना नाक बंद करेंगे तो आप अपने सांस को बाहर निकालेंगे, तो आपके जो थोरैक्स होगा ना, आपका जो थोरेसिक प्रेशर होगा, थोरेसिक प्रेशर वो ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो थोरेसिक प्रेशर विल इंक्रीज। जब आपका थोरेसिक प्रेशर इंक्रीज होगा तो इससे होगा क्या कि आपका प्रीलोड कम हो जाएगा। प्रीलोड कम क्यों हुआ है, क्योंकि थोरैक्स के अंदर प्रेशर ज्यादा हुआ है, जिससे आपका जो वीनस रिटर्न है, जिससे आपका जो वीनस रिटर्न है वो कम हो गया। तो वीनस रिटर्न चूंकि कम हो गया थोरेसिक प्रेशर इंक्रीज होने से, तो इसमें होगा क्या, अब इसमें फर्क क्या आएगा, देखिए मैं आपको मिसाल देता हूँ। फर्ज करें हम ये पढ़ेंगे कि जब भी एक पेशेंट हमारे पास आया है और हम चेक करना चाह रहे हैं कि उसमें जब हम स्टैंडिंग वलसलवा करते हैं तो कौन से मरमर्स की इंटेंसिटी इंक्रीज हो जाती है और कौन से मरमर्स की इंटेंसिटी डिक्रीज हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको डिस्कस करेंगे। देखिए जब आप स्टैंडिंग वलसलवा करेंगे तो कुछ ऐसे मरमर्स होंगे, बल्कि हम इसको ना आसान करते देखें। जब आप स्टैंडिंग वलसलवा करेंगे तो आपके ऑल मरमर्स, ठीक है, जो सारे के सारे मरमर्स होते हैं, ऑल मरमर्स की जो इंटेंसिटी है, ऑल मरमर्स की जो इंटेंसिटी है वो क्या हो जाएगी, वो आपकी डिक्रीज होगी, ठीक है। ऑल मर्मर्स की इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज होगी, एक्सेप्ट किसके, शाबाश, एक्सेप्ट टू मर्मर्स के। एक आपका होता है जी आपका मिट्रल वेल्व प्रोलैप्स। जो मिट्रल वेल्व प्रोलैप्स है ये एक मतलब हार्ट उसकी वेल्व की कंडीशन है, तो इसमें आपका मर्मर्स इंक्रीज हो जाएगा। और आपका होकम, इसको हम कहते हैं हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी। मैं आपको सिंपल करके बताता हूँ, देखें जब आप किसी बंदे के अंदर स्टैंडिंग वलसलवा करते हैं ना, तो उसकी थोरैक्स का प्रेशर ज्यादा होता है। थोरैक्स प्रेशर ज्यादा होने से, उसका वीनस रिटर्न कम होने से उसका प्रीलोड कम हो जाता है। अब उसके हार्ट के अंदर ब्लड क्या जा रहा है, कम जा रहा है। तो चूंकि हार्ट के अंदर ब्लड कम जा रहा है, तो उसके जो मर्मर्स की इंटेंसिटी होगी वो भी क्या हो जाएगी, वो भी कम हो जाएगी। तो हमने ये बात लिखी है कि जब स्टैंडिंग वलसलवा करते हैं तो सारे के सारे जो मर्मर्स होते हैं उनकी इंटेंसिटी क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है, सिवाय दो मर्मर्स के। उनका नाम क्या है, मिट्रल वेल प्रोलैप्स और होकम, जिसको हम कहते हैं हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी। इसको आपने इस तरह याद करना है, वरना जिस तरह आपकी बुक ने लिखा हुआ है ये आपको कभी याद नहीं होगा, ठीक है। तो ये आपने इसके अंदर पॉइंट लाजमी लाजमी याद रखना है कि जब भी हम स्टैंडिंग वलसलवा करते हैं तो हमारे सारे के सारे मर्मर्स की इंटेंसिटी कम हो जाती है, सिवाय दो मर्मर्स के, उनका नाम है एमवीपी और होकम, ठीक हो गया। उसके बाद हम बात करते हैं, हम एक और मेनोवर करते हैं। जो हमारा पेशेंट है वो हमारे पास आया है और हम उसको कहते हैं कि आप ना अपनी जो लेग्स हैं उनको रेज करें। इसको हम कहते हैं पैसिव लेग रेज। तो आपको पता है कि जब एक बंदा अपनी लेग को रेज करता है तो उसकी टांगों से जो ब्लड होगा वो उसके दिल की तरफ आएगा। जब जो ब्लड होगा, ब्लड फ्लो ज्यादा होगा। देखिए जब वो अपनी टांगों को रेज करेगा तो उसके अंदर ब्लड फ्लो ज्यादा होगा। जब ब्लड फ्लो ज्यादा होगा
तो मतलब कि उसके अंदर वीनस रिटर्न ज्यादा है, मतलब कि उसके अंदर क्या है, प्रीलोड ज्यादा है। जब उसके अंदर प्रीलोड ज्यादा होगा तो आप सबको पता है कि जब भी प्रीलोड ज्यादा होता है तो हमारे मरमर्स क्या हो जाते हैं, ज्यादा हो जाते हैं, मरमर्स की इंटेंसिटी ज्यादा हो जाती है, ठीक है। उसके अलावा एक यहाँ पे और है जो उसको भी हम इकट्ठा ही पढ़ते हैं, दैट इज स्क्वाटिंग। देखिए, जब कोई बंदा स्क्वाट्स लगाएगा या फिर पैसिव लेग रेज करेगा, तो इन दोनों कंडीशन में जो आपकी टांगे होंगी वहां से ब्लड आपका निकल निकल के किस साइड पे आएगा, आपके हार्ट की तरफ आएगा, मतलब कि आपके प्री लोड को ज्यादा करेगा। जब प्री लोड को ज्यादा करेगा तो प्री लोड से क्या होगा, आपके हार्ट के अंदर ब्लड ज्यादा जाएगा। और आपको पता है जब हार्ट के अंदर ज्यादा ब्लड जाएगा तो आपका जो डिफेक्टिव वेल है, जो डिफेक्टिव वेल्व है उसके अंदर से ब्लड ज्यादा गुजरेगा। जब उसके अंदर से ब्लड ज्यादा गुजरेगा तो उससे क्या होगा, आपके मरमर की इंटेंसिटी ज्यादा हो जाएगी। तो इन सिंपल ही बात यह है कि जब भी आप पैसिव लेग रेज करते हैं और जब भी आप स्क्वेटिंग करते हैं तो आपके सारे के सारे ऑल मरमर्स, ठीक है, और सारे के सारे जो मरमर्स होते हैं इंक्रीज इंटेंसिटी, मतलब सारे के सारे मरमर्स की जो इंटेंसिटी है वो क्या हो जाती है, वो इंक्रीज हो जाती है, सिवाय, ठीक है, एक्सेप्ट टू मरमर्स। और वो कौन से मरमर्स हैं, एक आपका एमवीपी है और दूसरा कौन सा है, दैट इज योर होकम, दैट इज होकम, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है। देखिए मैंने इस टेबल को बहुत आसान कर दिया आपके लिए, अगर आप इसको समझें। देखिए, जब हम स्टैंडिंग वेल सलवा करेंगे तो हमारे हार्ट की तरफ ब्लड कम जाएगा, जब हार्ट की तरफ ब्लड कम जाएगा तो मरमर्स की इंटेंसिटी कम हो जाएगी। तो सारे के सारे मरमर्स की इंटेंसिटी कम हो जाती है, लेकिन सिवाय दो मरमर्स की। एक मरमर कौन सा आपका, एमवीपी है, और दूसरा कौन सा आपका, होकम है, ठीक है, एमवीपी और होकम। उसके बाद अगर हम पैसिव लेग रेज करें, अगर हम अपनी टांगों को ऊपर की तरफ करें, रेज करें, तो हमारा जो हार्ट होता है उसकी तरफ ब्लड ज्यादा जाता है, जाहिर बात है हमारा प्री लोड ज्यादा हो जाएगा। अब जब हार्ट की तरफ ज्यादा ब्लड जाएगा तो हम इसमें क्या होगा कि आपके मरमर्स की इंटेंसिटी ज्यादा हो जानी चाहिए, सिवाय दो मरमर्स के, एक का नाम एमवीपी और एक का नाम क्या है, होकम है। आप इसको बुक से रीड करें, यही बात आपको मिलेगी, लेकिन आपकी बुक ने इसको और तरीके से लिखा हुआ है, ठीक है। अच्छा, हम ना अब बात करते हैं कि यार जब भी हमारा ब्लड फ्लो इंक्रीज होता है, मतलब बहुत सारे स्टूडेंट्स के माइंड में ख्याल आ रहा होगा कि वाई देर इज इंक्रीज इंटेंसिटी ऑफ मरमर व्हेन ब्लड फ्लो इंक्रीज, ठीक है। तो हम यहाँ पे समझते हैं। देखिए, मैं आपको मिसाल के तौर पे फर्ज करें कि ये आपकी ना एक ब्लड वेसल है और इस ब्लड वेसल के एंड पे एक वेल्व लगा हुआ है, ठीक है। अच्छा, अब पहले जो ब्लड था, फर्ज करें कि 100, मतलब फर्ज करें कि हम मिसाल ले लेते हैं कि चले 100 ml ब्लड क्या कर रहा था, फ्लो कर रहा था, तो आपका कम ब्लड फ्लो था। अब इस 100 को मैंने क्या कर दिया, इस 100 को मैंने 300 ml कर दिया। अब क्या होगा, अब ज्यादा ब्लड फ्लो करेगा। चूंकि ज्यादा ब्लड फ्लो कर रहा है तो ये वेल्व तो क्या है, डिफेक्टिव है, ये वेल्व क्या है, डिफेक्टिव है। तो जब डिफेक्टिव वेल्व से ज्यादा ब्लड फ्लो करेगा तो साउंड भी ज्यादा बनेगा। तो यही वजह है कि जब भी हम ब्लड फ्लो इंक्रीज करते हैं, आपके जो मरमर होता है उसकी इंटेंसिटी भी ज्यादा हो जाती है, ठीक है, उसकी इंटेंसिटी भी क्या हो जाती है, ज्यादा हो जाती है, ठीक है। तो दिस इज ऑल अबाउट टुडे क्लास। ये क्योंकि अगला जो टॉपिक है वो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, तो हम जो हैंड ग्रिप वाला और इंस्पायरेशन है उसको हम अगली क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे कि जब आप हैंड ग्रिप और इंस्पायरेशन करते हैं तो फिर आपके मरमर्स में क्या फर्क आता है, ठीक है। तो दिस इज ऑल अबाउट टुडे क्लास। इसके बाद जो मरमर्स है उसको मुकम्मल करेंगे अगली क्लास के अंदर, ठीक है। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, हम मिलेंगे अगली क्लास के अंदर।